हेलो फ्रेंड, मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत है। सर्दी खांसी या गला खसखसा रहा हो, इसे आप मिनटों में दूर कर सकते हैं। आप इस काढ़े को बनाकर पी लें, आपको तुरंत आराम मिलेगा। चलिए तो आज हम आपके साथ इसकी रेसिपी शेयर करते हैं। पैन में 1.5 कप पानी डाल दें। काढ़ा बनाने के लिए आपको जिन चीज़ों की भी ज़रूरत होगी वो आपके किचन में ही मिल जाएगा। 3 पीस लौंग डाल दें। 2 छोटा टुकड़ा दालचीनी का। 1 इंच अदरक को मैंने धोकर छोटे टुकड़ों में काट लिया है। 10-12 दाना काली मिर्च का। 2 चुटकी हल्दी। फ्लेम को हाई करके इसमें उबाल आने दें। उबाल आने के बाद फ्लेम को मीडियम कर लें। इसे हमें 5 मिनट तक उबलने देना है। जितने भी मसाले हमने इसमें डाले हैं उसका फ्लेवर पानी में आ जाएगा। 5-6 मिनट उबालने के बाद फ्लेम को ऑफ कर दें। इसे हल्का सा ठंडा होने दें। इस काढ़े को हमें हल्के गर्म में ही पीना है। बहुत ज़्यादा सर्दी हो रही है या छींक आ रही है या फिर आपका गला खसखसा रहा है, सर्दी की वजह से गले के अंदर छोटे छोटे से दाने निकल जाते हैं, ये सभी चीज़ में आपको बहुत ही आराम देगा। हल्का गुनगुना 1 कप सुबह और 1 कप शाम पीना है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना ना भूलें। मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। ओके, बाय।